आज तक रेडियो सुनता है सारा जहां। रूस में पिछले महीने पर्यावरण को सेफ रखने के लिए मैसेज देने के लिए क्लाइमेट एक्टिविस्ट ने बड़ा अच्छा तरीका अपनाया। उन्होंने अपनी बात कहने को प्रोटेस्ट नहीं किया, रैली नहीं करी, क्योंकि कोरोना वायरस के मद्देनजर वैसे भी ये सब नहीं किया जा सकता। तो उन्होंने डांस किया। हाँ जी, हरे रंग की टी शर्ट पहनी, हरे रंग का मास्क पहना और सब ने एक साथ डांस किया। पोस्टर्स और बैनर दिखाकर मैसेज दिया, बिल्कुल शांति से। रूस के 6 बड़े शहरों में ये डांस उन्होंने किया। 154 देशों के एक्टिविस्ट इसमें शामिल थे। रूस का स्थान ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन के मामले में विश्व भर में चौथा है। पूरे ग्लोब से 2.5 गुना वक्त से ज्यादा तेजी से गर्म हो रहा है रूस। गुजरा सितंबर सबसे गर्म सितंबर था अब तक के इतिहास का। लेकिन मुझे ये अंदाज एक्टिविस्ट का बहुत अच्छा लगा। कोरोना वायरस के संक्रमण के बावजूद कोई भीड़ बिना जुटाए पूरी सोशल डिस्टेंसिंग के साथ डांस के जरिए अपनी बात पूरे विश्व तक पहुंचा देना काबिले तारीफ है। नमस्कार, मैं हूं माधुरी। आप सुन रहे हैं कोरोना कवरेज आज तक रेडियो का ये खास पॉडकास्ट, जिसमें हम आपको कोरोना से जुड़ी हुई तमाम जानकारियां लेकर आते हैं, आपके लिए लेटेस्ट अपडेट लाते हैं और लेटेस्ट रिसर्च के बारे में बताते हैं और साथ ही आपकी समस्याओं का समाधान हम डॉक्टर से जानते हैं। तो आज के कोरोना कवरेज में हम जानेंगे कुछ और नया, कुछ और बेहतर। 95 वर्ष के उन बुजुर्ग शख्स से मुलाकात करेंगे जिनके परिवार के एक साथ 17 लोग कोरोना पॉजिटिव आए। बेटे को कोरोना ने उनसे छीन लिया, मगर उन्होंने कोरोना को शिकस्त दे दी। बात करेंगे बच्चों में अल्कोहल वाले सैनिटाइजर से होने वाले नुकसान की, खासकर उनकी ब्लड शुगर के गिरने को लेकर डॉक्टर से चर्चा करेंगे। जानेंगे क्या दिल्ली में बीते दिनों लगातार 4000 से ज्यादा मामले आने के पीछे वायु प्रदूषण का हाथ है। और फिर जानेंगे कैसे खुद पहचाने कोविड की खांसी और प्रदूषण वाली खांसी को या लक्षणों को। लेकिन पहले अपडेट्स। अभी तक देश में 79 लाख से ज्यादा लोग कोरोना वायरस से संक्रमित हो चुके हैं। 1.19 लाख लोगों की इस वायरस के कारण जान जा चुकी है। स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय के अनुसार अब तक 71 लाख से ज्यादा लोग कोरोना से ठीक हो चुके हैं। स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय के मुताबिक अब तक 71 लाख से ज्यादा लोग कोरोना वायरस संक्रमण से मुक्त हो चुके हैं। कर्नाटक में एक ही दिन में कोरोना के 4,439 नए मामले सामने आए। इससे संक्रमित मरीजों की संख्या बढ़कर 8,02,817 हो गई है। देश में मार्च के बाद घटी है मृत्यु दर 1.5% तक पहुंच गई है। आईसीएमआर के आंकड़ों के मुताबिक देश में अभी तक कोरोना के 10,34,62,000 से ज्यादा टेस्ट हो चुके हैं। दुनिया भर में संक्रमित लोगों की संख्या बढ़कर 4.33 करोड़ हो गई है और अब तक 3.19 करोड़ से ज्यादा मरीज ठीक हो चुके हैं। केंद्रीय मंत्री प्रताप सारंगी ने कहा है कि देश के सभी लोगों को मुफ्त कोविड-19 टीका दिया जाएगा। महाराष्ट्र के उप मुख्यमंत्री और एनसीपी के वरिष्ठ नेता अजित पवार कोरोना संक्रमित पाए गए हैं। उन्हें इलाज के लिए मुंबई के ब्रीच कैंडी अस्पताल में भर्ती करवाया गया है। दिल्ली हवाई अड्डे से अंतर्राष्ट्रीय यात्रा करने वाले यात्रियों की भी कोरोना जांच शुरू हो रही है। अंतर्राष्ट्रीय यात्रा नियमों के मुताबिक एक देश से दूसरे देश को जाने वाले यात्रियों को कोविड-19 की नेगेटिव रिपोर्ट पेश करने की जरूरत होती है। मलेशिया के किंग अल सुल्तान अब्दुल्ला ने इमरजेंसी लगाए जाने का प्रस्ताव खारिज कर दिया है। अब तक यहां 2,565 केस मिले हैं, जबकि 229 लोगों की मौत हो चुकी है। स्पेन के प्रधानमंत्री पेड्रो सांचेज ने देश में तीसरी बार इमरजेंसी की घोषणा की है।
इजराइल इंस्टीट्यूट ऑफ बायोलॉजिकल रिसर्च ने कोविड-19 के लिए जो वैक्सीन बनाई है उसका नाम ब्रिलाइफ है। इसका ह्यूमन ट्रायल 1 नवंबर से शुरू किया जाएगा और ऑस्ट्रेलिया के विक्टोरिया राज्य में पहली बार ऐसा हुआ है कि इसकी राजधानी मेलबर्न के 110 दिन पहले लॉकडाउन में जाने के बाद कोई नया कोविड-19 मामला दर्ज नहीं हुआ है। मेलबर्न में अब जल्दी ही प्रतिबंधों में ढील मिलने की उम्मीद है। राम किशन शर्मा से मिलेंगे, जो स्वतंत्रता सेनानी हैं और राजस्थान के भरतपुर से पूर्व सांसद रह चुके हैं। अपनी उम्र के 95 बरस पूरे कर चुके हैं। उनके परिवार में एक एक कर 17 लोग कोरोना पॉजिटिव आए। एक बेटे को उन्होंने खुद इस महामारी से खो भी दिया, मगर उन्होंने हिम्मत नहीं हारी। खुद को कोरोना संक्रमण होने पर 25 दिन हॉस्पिटल में रहे, व्यायाम किया, योग भी किया। इलाज के साथ साथ मजबूत इच्छा शक्ति रखी और अपनी 94 वर्ष की पत्नी के साथ मिलकर कोरोना को हरा दिया। हालांकि मन कभी कभी टूटता है कि कोरोना ने क्यों उनके बेटे को छीना, पर नियति यही थी शायद। यही सोच लेते हैं। मैंने उनसे बात की, आइए सुनते हैं। देखिए, ऐसा था कि पिछले महीना 22-23 तारीख को थोड़ा मेरे बुखार हुआ, जुकाम खांसी बुखार 22-23 तारीख को। और जब टेस्ट कराया तो पता लगा 28 तारीख को मुझे कोरोना है। उस बीच में 5 दिन पहले अपने आप हमने अपने हिसाब से दवाई ली और उसके बाद हॉस्पिटल में 28 तारीख को दाखिल हो गया। यूनिवर्सिटी हॉस्पिटल जो राजस्थान यूनिवर्सिटी वो है उसमें दाखिल हो गया था। वहाँ रहने के बाद लगातार 20-22 दिन तक मैं वहाँ रहा। उनने डॉक्टरों ने दवाई दी, मैं हाथ धोने का ध्यान रखता था, एक्सरसाइज, क्योंकि मेरा ऑक्सीजन लेवल कम हो गया था। ऑक्सीजन लेवल कम होने की वजह से ऑक्सीजन पर रहा, लेकिन 8-7 दिन से मैंने ऑक्सीजन हटा दिया और पूरी तरह से 94 में लेवल रहता है बिना ऑक्सीजन के। इस बीच में दवाई और प्रयोग, मैं एक्सरसाइज करता रहा हूँ, यही स्थिति है उसकी खास तौर पर। अच्छा, तो बाबूजी, आपने तो अपनी जिंदगी में पहला कोई और महामारी थोड़ी देखी है। नहीं साहब, मैं नहीं देखी। हालांकि मैं सुना था, प्लेग के बारे में सुना था। वैसे हमारे इलाके में मलेरिया भी हुआ था सन 42 में। अच्छा। उस समय भी काफी डेथ हुई थी, पर इस तरह की बीमारी नहीं थी। कोई मिले नहीं, किसी को कोई आए नहीं, डॉक्टर देखे नहीं, ऐसी स्थिति कभी नहीं रही। इसलिए बहुत सी जो मौत हुई हैं वो तो इसलिए भी हुई हैं, फिर खुद कोई डॉक्टर भी डरते थे शुरू में। आज तो स्थिति अलग है। मैं जैसे रहा हूँ वहाँ बेचारे डॉक्टर गोविंद थे, लगातार देखते थे। कई डॉक्टर आते थे, डॉक्टर भंडारी रात में देखते थे, काफी देखभाल करते थे। पर शुरू में इतना आतंक था कि कोई ना डॉक्टर जाता था, ना कोई रिलेटिव जाता था, ना किसी तरह की मदद मिलती थी। जी, और अब जब आप पूरी तरह से ठीक हो गए तो कोई और प्रॉब्लम तो नहीं आ रही है आपको, किसी तरीके की दिक्कत? नहीं, मुझे तो उनने जो ऑक्सीजन की बताई थी, और ऑक्सीजन का 20 दिन प्रयोग करने के बाद अब 5-6 दिन से बिल्कुल नहीं कर रहा हूँ। और आज मेरा जो ऑक्सीजन लेवल है वो 88 पहुँच गया था पहले। अब मैं एक्सरसाइज करता रहता हूँ तो 95 के आसपास है बिना ऑक्सीजन के। जी, और मेरे कोई प्रॉब्लम नहीं है इसके अलावा। जी, तो जब आपको पॉजिटिव आया इसका टेस्ट, तो आपको क्या थोड़ा सा डर लगा? नहीं, डर तो लगा था, लेकिन क्योंकि मेरे लड़के की डेथ हो गई थी ना, सबसे पहले तो ये हुआ, मेरे खुद के लड़के की डेथ हो गई थी, तो घबराहट तो थी, पर अपने बारे में घबराहट नहीं थी। घबराहट ये थी कि सब हमारे परिवार के एक के बाद एक सब पॉजिटिव होते चले गए, तो उससे चिंता थी कि भविष्य पता नहीं क्या होगा। लेकिन मैं निराश नहीं था। ये था जीवन है, वैसे उम्र पूरी पाली तो मुझे खुद अपने लिए तो क्या सोचना था, पर परिवार की चिंता थी, हमारे परिवार का क्या बनेगा। क्योंकि हमारे परिवार में हमारे लड़कियों के परिवार जो कभी हमसे मिले भी नहीं है 2 महीना से, वो भी सब हो गए। हमारे परिवार के 17 लोग अफेक्ट हो गए थे इससे, कोरोना से। जी, तो उनको भी कोविड पॉजिटिव हो गया था आपके बेटे को? हाँ, उसको हो गया था भरतपुर में। असल में उनका शुरू में बुखार आया जी, तो वहाँ के डॉक्टरों ने उसे गंभीरता से नहीं लिया।
और कहीं ने कोरोना नहीं है। और 8 दिन तक जब बुखार रहा तब लास्ट में कहा कोरोना, तो हमें जयपुर लाए थे 10 तारीख को, 10 जुलाई को, और 14 दिन महात्मा गांधी में रहे थे। महात्मा गांधी से एक दिन रिपोर्ट आई, नेगेटिव हो गए, वहां से घर आ गए। लेकिन घर आने के बाद भी उनकी जब तबीयत बिगड़ी तो मैंने डॉक्टरों से कहा कि तबीयत तो गड़बड़ है, थोड़ी सी बुखार होता है, भूख लगी नहीं, कमजोरी है। तो नहीं कही ये तो 10-5 दिन रहता है। अब हो सकता है वो जाना ही था, पर हो सकता है अगर उस समय वो दोबारा एडमिट कर लेते संभव है बच भी सकता था। पर मैं कोई दोषारोप नहीं कर रहा हूँ, बस यही कह रहा हूँ। तो उस जितनी सतर्कता उस समय बरती जाती तो संभव है बच जाता जी। तो उनको कोई और भी बीमारी थी पहले से? हाँ, थोड़ी किडनी की थी, थोड़ी किडनी की बीमारी थी। तो वो इसने इतना स्ट्रिक्ट था कि 2 वर्ष से जब से वो उनको बताया था तो कोई चीज नहीं सिवाय घिया, तोरई की सब्जी, कोई चीज, यहाँ तक है मौसम में आम नहीं लेना, कोई चीज नहीं लेना, बहुत नियम से रहने वाला था। लेकिन हो गया सब। जी। और आपके साथ आपकी पत्नी को भी हो गया कोरोना? वो हाँ, कितने वर्ष की है? वो 64 साल की है और कोरोना उनको भी हुआ, मेरे साथ ही रहा। फिर हमारे 2 बच्चों को हो गया, मेरे दामाद को हो गया। फिर हम सब के सब अस्पताल में रहे थे, यहाँ यूनिवर्सिटी जो कहलाती है राजस्थान यूनिवर्सिटी। जी। अभी सब स्वस्थ हैं? आपकी पत्नी को ऑक्सीजन की समस्या तो नहीं आई थी? नहीं, बिल्कुल नहीं आई। उनको तो ऑक्सीजन लेवल तो लगातार थे, उनको प्रॉब्लम हो गई है यूरिन की, यूरिन लीक हो जाता है, उम्र भी है जी। और कमजोरी भी है। उधर सारी स्मरण शक्ति खत्म हो गई, बच्चा की वजह से हो गई, कुछ रोग से हो गई, कुछ उम्र से हो गई। अब उसे ये पता नहीं है, मेरे पास बैठी है, पर ये पता नहीं भरतपुर है, जयपुर है, घर है, का अस्पताल है, ऐसे ही है। वैसे तो मैं आपसे बहुत छोटी हूँ, मुझे आपसे हिम्मत चाहिए, जज्बा चाहिए और हौसला चाहिए और इच्छा शक्ति चाहिए आपकी जैसी। पर आपको मेरी ओर से ढेर सारी दुआएं, आप अभी एकदम से स्वस्थ हो जाएं और भी ज्यादा, और आपकी पत्नी भी एकदम फिट। जी, तो अब बात करते हैं बच्चों की। बच्चों को हम अक्सर कहते हैं हैंड सैनिटाइज करो, वॉश करो भाई, सैनिटाइज करो। मगर जब कुछ ऐसी रिपोर्ट सामने आ जाएं कि सैनिटाइजर के उपयोग से बच्चों में ब्लड शुगर घट जाती है तो बड़ा डर सा लगता है। खुशबू से जब मैंने इसका जिक्र किया, खुशबू हमारी साथी हैं, तो उन्होंने तुरंत डॉक्टर से इस बात का पता किया और बात की मुंबई के जाने माने पीडियाट्रिशियन डॉक्टर कुमार साल्वी से, जो हीरानंदानी हॉस्पिटल में है। मैं बताना चाहता हूँ कि ये जो चीजें है, जो रिपोर्टेड केसेस है कि हैंड सैनिटाइजर के यूज से बच्चों का ब्लड शुगर कम हो रहा है, ये बहुत ही कम बच्चों में देखा गया है। इट इज रेयर, इट इज नॉट दैट कॉमन। जब बच्चे जो 5 साल के नीचे के रहते हैं वो एक्सीडेंटली लार्ज क्वांटिटीज ऑफ सैनिटाइजर इंजेस्ट कर लेते हैं, तो उसकी वजह से वॉमिटिंग, एब्डोमिनल पेन एंड लीवर डैमेज होता है, और लीवर डैमेज होने की वजह से ब्लड शुगर कम होता है। तो ये चीज देखी गई है बहुत ही कम बच्चों में जो लार्ज क्वांटिटीज में ये कंज्यूम कर लेते हैं एक्सीडेंटली, ना कि जो बच्चे अडल्ट के सुपरविजन में सीमित मात्रा में उसका उपयोग कर रहे हैं, तो उसमें ये चीज देखी नहीं जाती है फ्रैंकली स्पीकिंग। तो एकदम डर जाने की जरूरत तो नहीं है, लेकिन सुपरविजन की बहुत जरूरत है। जब छोटे बच्चे हैंड सैनिटाइजर यूज करते हैं तो कोई एडल्ट उनके साथ रहना चाहिए जो सुपरवाइज करे। ओके, तो सर ये कैसे पता किया जाए कि जो ब्लड शुगर लेवल है वो सैनिटाइजर्स की वजह से ही घट रही है? मतलब क्या सिम्टम्स होते हैं इसके, कुछ अलग होते हैं या सेम होते हैं? हाँ, जनरली जैसे मैंने बोला कि जब किसी बच्चे की ब्लड शुगर कम होती है तो जैसे डॉक्टर्स पहले तो हिस्ट्री पूछते हैं कि बच्चे ने एक्सीडेंटली इस सैनिटाइजर का लार्ज क्वांटिटीज कंज्यूम किया है क्या। उसके साथ जैसे जब बच्चे लार्ज क्वांटिटीज में ये एक्सीडेंटली ये करते हैं, इंजेस्ट करते हैं, तो उसके सिम्टम्स रहते हैं कि वॉमिटिंग होती है, बच्चों को काफी ज्यादा वॉमिटिंग शुरू हो जाती है, पेट में काफी तेज दर्द होता है, और उसके साथ ही बच्चों को स्लर्ड स्पीच हो जाती है, डिसओरिएंटेशन हो जाता है, और फिर बच्चे लिथार्जिक हो जाते हैं, उनकी एक्टिविटी कम हो जाती है,
और फाइनली जो डायग्नोसिस जो बनता है वो अपन जब ब्लड शुगर करते हैं और उसकी मात्रा 40 से कम रहती है, 40 मिलीग्राम पर डेसीलीटर से कम होती है, तब अपन ये जान सकते हैं कि ये हाइपोग्लाइसीमिया है। इसके लिए जैसे मैंने बोला कि हिस्ट्री, कॉर्पोरेटिव हिस्ट्री बहुत इंपॉर्टेंट है, पेरेंट्स की तरफ से या बच्चे की तरफ से, कि उसने एक्सीडेंटली लार्ज क्वांटिटीज ऑफ सैनिटाइजर इनगल्फ किया है। ये सीमित मात्रा से सैनिटाइजर यूज करने से होता नहीं है। तो सर जैसे कि अब ये हैंड सैनिटाइजर्स है तो सेफ ऐसे माना जाता है कि आप करें, तो ये जो हैंड सैनिटाइजर्स है वो किन किन वजहों से खतरनाक साबित हो सकते हैं? क्या हैंड सैनिटाइजर खरीदते वक्त हमें ये भी सावधानियां बरतनी चाहिए कि हाँ अल्कोहल वाले लें कि नॉन अल्कोहल वाले लें? तो क्या क्या मतलब ये आपका सवाल बहुत अच्छा है और इन्फॉर्मेटिव भी रहेगा लिसनर्स के लिए कि जैसे देखिए कि हैंड सैनिटाइजर यूज करना आजकल तो ये सेफ्टी के लिए बहुत जरूरी है, लेकिन प्रिफरेबली बच्चों में फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट अगर नॉर्मल सोप से 20 सेकंड्स के लिए हैंड वॉश किया तो वो बहुत ही अच्छा स्टेप है। दूसरा स्टेप के जब खरीदते हैं अपन हैंड सैनिटाइजर, उसमें देखना चाहिए कि अल्कोहल की मात्रा 60 to 70 के बीच में ही रहनी चाहिए, 70 के ऊपर नहीं रहनी चाहिए, क्योंकि बच्चों को क्यूरियोसिटी रहती है, अलग अलग चीजें आजकल हैंड सैनिटाइजर पे अच्छे से डिजाइनिंग, स्पार्कलिंग वगैरह चीजें ऐसी की जाती है, तो उनको क्यूरियोसिटी हो कि वो उसको जानने के लिए कभी कभी वो कंज्यूम भी कर सकता है। तो हैंड सैनिटाइजर खरीदते वक्त हमेशा देखना चाहिए 60 to 70% वाला ही खरीदे, उससे ज्यादा नहीं खरीदना चाहिए। जो हैंड सैनिटाइजर के दूसरे साइड इफेक्ट्स है वो भी बहुत इंपॉर्टेंट और कॉमन, ज्यादा कॉमन होने वाले साइड इफेक्ट्स है लोकल साइड इफेक्ट्स और सिस्टमिक साइड इफेक्ट। लोकल साइड इफेक्ट में क्या होगा कि किसी बच्चे ने अगर किसी सैनिटाइजर को एलर्जी है तो आपको जो जिधर अप्लाई करते हैं वहां पे एलर्जिक मैनिफेस्टेशन हो सकती है, खुजली हो सकती है, रेडनेस हो सकती है, कभी कभी अगर ज्यादा एलर्जिक रहा तो कभी कभी सिस्टमिक सिम्टम्स भी आते हैं, लेकिन वो रेयर रहते हैं। दूसरी चीज है कि अगर हैंड सैनिटाइज करके बच्चे ने एक्सीडेंटली आईज को हाथ लगा लिया, मुंह में डाल लिया, तो एज सैनिटाइजर की टेस्ट गंदी सी रहती है थोड़ी, तो वोमिटिंग होना, फिर थोड़ा पेट में दर्द होना, ये चीजें ज्यादा कॉमन है एज कम्पेयर टू हाइपोग्लाइसेमिया। हाइपोग्लाइसेमिया ने ब्लड शुगर कम होना, ब्लड शुगर कम होना थैंकफुली ये चीज बहुत कम पेश बच्चों में देखी गई है। तो सर अब क्योंकि अब मतलब रेयरली ही हो रहा है, कम ही लोगों में हो रहा है, लेकिन फिर भी तो सावधानियां बरतनी ही चाहिए, बरतनी जरूरी है। तो बच्चों को जब हैंड सैनिटाइज करा रहे हैं हम लोग, तो किन किन बातों का पेरेंट्स को ध्यान रखना चाहिए जो भी उनके साथ कोई बड़ा है? हाँ, जो मैंने जैसे बोला फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट तो यूज होना चाहिए सोप एंड वाटर का। अगर वो नहीं हो पा रहा है तो जनरली जब भी बच्चे हैंड सैनिटाइज कर रहे हैं तो सुपरवाइज अंडर सुपरविजन ही होना चाहिए। दूसरी चीज हैंड सैनिटाइजर बच्चों के रीच से थोड़ा दूर रखना चाहिए। तीसरी चीज के बच्चों को जब भी कुछ अगर एक्सीडेंटली हैंड सैनिटाइजर वो इंजेस्ट कर लेते हैं तो तुरंत डॉक्टर के पास जाके उसके लिए उनका तपाश करना चाहिए कि ज्यादा क्वांटिटी में तो उन्होंने इंजेस्ट नहीं किया है। और सबसे इम्पोर्टेंट है कि उनको टीच करे, जो बच्चे 5 इयर्स के ऊपर है तो उनको अच्छे से समझाना है कि जब तक हैंड सैनिटाइजर पूरी तरह से वो सूख नहीं जाता है तो तब तक रब करे और मुंह में और आंखों में टच ना करे हैंड सैनिटाइज करने के बाद। शुक्रिया डॉक्टर साहब और खुशबू। कमाते हैं लेकिन बचा नहीं पाते, बचाते हैं तो उससे कमा नहीं पाते। शेयर की चाल, निवेश का हाल, बाजार का तमाशा, इकोनॉमी की भाषा, बॉन्ड, बीमा, सोना, चांदी सबकी होती है बात। बचाते रहो नारे के साथ। हर शनिवार मैं यानी नितिन ठाकुर आपकी मुलाकात कराऊंगा आपके मनी मैनेजर से। और अब बात करते हैं दीपू राय से, जो इंडिया टुडे ग्रुप के डेटा जर्नलिस्ट हैं। दीपू से दिल्ली में लगातार बढ़ते कोरोना संक्रमण के मामलों की हम बात करने वाले हैं। पहले तो सिर्फ ये लगता ही था दीपू कि ये मामले बढ़ेंगे पोल्यूशन बढ़ने पर, सर्दियां आने पर अब ये बात सामने भी आ रही है। हर रोज 4000 से ज्यादा मामले मिल रहे हैं। पर इनका वायु प्रदूषण से कितना वास्ता है, ये आप बताएं दीपू। लेकिन उससे पहले मैं आपसे एक दूसरा सवाल पूछना चाहूंगी कि भारत में
प्रदूषण के जो आंकड़े आए हैं वो वैश्विक स्तर पर बहुत ही चिंतनीय हैं। PM 2.5 का लेवल जो है वो बहुत ही ज्यादा आया है। ऐसे में कोरोना संक्रमण पर क्या असर हो सकता है? देखिए, सबसे बड़ी बात कि जिस तरह से कोविड-19 एक रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन की डिजीज मानी जाती है और ये माना जा रहा था कि जो इसके पीछे वायरस है सार्स कोविड-2, इस तरह से एक एविडेंसेस जो मिलते हैं शुरू में, क्योंकि आपको याद होगा कि 2002 और 4 के बीच भी सार्स कोविड-1 आया था जो आउटब्रेक हुआ था, स्पेशली सर्टेन एरियाज में, और वहाँ स्टडी हुई थी कि इसका कोई पोल्यूशन से रिलेशन है कि नहीं, क्योंकि वो भी एक रेस्पिरेटरी डिजीज था। ये इसका एडवांस वर्जन है, नाम चूंकि अलग दिया गया है और थोड़ा सा डिफरेंस वायरस है, नया वायरस है, लेकिन उसी सीरीज का है सार्स कोविड-2। और ये एक्सपर्ट मानते हैं, और जो रिपोर्ट आई है स्टेट ऑफ ग्लोबल एयर की 2020 की जो रिसेंटली, उसने साफ तौर पर कहा है कि कोविड और पोल्यूशन के बीच एक रिलेशन है, और चूंकि ज्यादातर एयर पोल्यूशन पार्टिकुलेट मैटर यानी कि PM 2.5 के एक्सपोजर से जनरेट होती है ज्यादातर, और रेस्पिरेटरी डिजीज, लंग्स डिजीज या टाइप 2 डायबिटीज, और ऐसे लोगों में एक ससेप्टेबिलिटी ये जरूर है कि उनका कोविड-19 के प्रति वो ज्यादा ससेप्टेबल है वो। तो ये रिलेशन है। हालांकि इंडिया में भी इस बारे में, इसके रिलेशन के बारे में, लिंकेजेस के बारे में कोई स्टडी अभी तक नहीं आई है, लेकिन कुछ जगहों पर छोटी छोटी स्टडीज आई है जिसमें पाया गया है कि जहाँ पे PM 2.5 यानी कि एयर पोल्यूशन, एम्बिएंट पोल्यूशन, जो बाहर का पोल्यूशन लेवल, जो सबसे खतरनाक पार्टिकुलेट मैटर होता है PM 2.5, जो उसको उससे अगर एक्सपोजर ज्यादा लंबे समय तक रहा है कुछ जगहों पे, वहाँ पे कोरोना की ससेप्टेबिलिटी ज्यादा रही है, और ऐसे लोगों पर ये खतरा भी ज्यादा रहा है जी। और दिल्ली के आंकड़े भी काफी मामलों में जो है बढ़ोतरी नजर आ रही है, पॉजिटिविटी रेट भी बढ़ गई है, तो क्या इसका भी इससे लेना देना है कुछ? देखिए, दिल्ली के आंकड़े बढ़ने की बात तो इस तरह से सीधे रिलेशन तो नहीं दिखाया जा सकता, लेकिन दिल्ली चूंकि सबसे ज्यादा एक हैजार्डस या सीरियस कंडीशन में PM 2.5 लेवल पहुंच गया है, स्पेशली सितंबर के बाद आप अंदाजा लगा लीजिए कि जहां करीब 25 PM 2.5 का लेवल था, माइक्रो क्यूबिक का जो उसका एक पैरामीटर है, यानी कि वो कितने क्यूबिक एयर के उसमें ये थीम जो आपके हेयर के या ह्यूमन हेयर के 13 टाइम्स छोटा होता है, पतला होता है, तो उसको वो जो मैटर है वो सबसे ज्यादा डेंजरस है, और उसका लेवल दिल्ली में स्पेशली सबसे ज्यादा है कंट्रीज में, अगर एवरेज देखा जाए तो। हमने एक कैलकुलेशन किया था कुछ दिन पहले ही, तो उसमें ये आया था कि 16 अक्टूबर को जहाँ पे ये 57 था PM 2.5 का लेवल, एवरेज 24 आवर का मैं बता रहा हूँ, वही 23 अक्टूबर को ये लेवल 144 पहुंच गया। और आप किसी इलाके स्पेसिफिक हो सकता है बहुत ज्यादा डिफरेंस हो, 200 तक हो या 300 तक पहुंच गया है, लेकिन ये इसका सीधा नतीजा है कि दिल्ली में जरूर इस तरह के लोग जो सांस के रोगी हैं या डायबिटीज के रोगी हैं, उनके लिए मुश्किल पैदा कर रहा है, और उसमें उनकी ससेप्टेबिलिटी ज्यादा बढ़ जाती है कोविड को लेकर के भी, क्योंकि उनका इम्यून पावर अगर कमजोर हुआ तो नो डाउट ये बीमारी कोविड की है, वो लेस इम्यून पावर वाले लोगों को, जो जिनका अगर संक्रमण जल्दी वो संक्रमित हो जाते हैं, और क्योंकि उनकी स्ट्रांग इम्यूनिटी नहीं होती है, और पोल्यूशन उनके इम्यूनिटी को डैमेज करता है, और लंबे समय तक, क्योंकि एक सर्टेन एरिया में आप नॉर्दर्न इंडिया में देखेंगी तो ज्यादातर आपको डायबिटीज के या लंग्स के या कार्डियोवैस्कुलर डिजीज के लोग मिलेंगे, क्योंकि उनका एक्सपोजर एक लंबे टाइम तक PM 2.5 हाई PM 2.5 लेवल से रहा है। जैसे कि रिपोर्ट बताइए कि 83.2 रहा है एवरेज हर डे में, और सबसे ज्यादा दुनिया में टॉप पे, उसके बाद नेपाल है, बाकी और कोई कंट्रीज नहीं है, बल्कि एशियन कंट्री 4 है उसमें, बांग्लादेश, पाकिस्तान, नेपाल और इंडिया टॉप पे है उसमें, टॉप 10 कंट्रीज में, जहाँ PM 2.5 का एवरेज एक्सपोजर ह्यूमन पॉपुलेशन में सबसे ज्यादा रहा है। और दिल्ली चूंकि एक सेंटर है, और ये माना जाता है कि अगर हिमालय का जो सटा हुआ एरिया है, और जिसमें की विंड डायरेक्शन जो है लगातार उससे सटे हुए इलाके से, उसका जो बेनिफिट है हिमालय का मानसून को लेकर के, वैसे ही समझ लीजिए कि इस तरह के पोल्यूशन के लिए भी एक तरह से कहा जाए कि नुकसान भी है, क्योंकि उसी सीरीज से ये सारा पोल्यूशन का जो एरिया है वो पसरता चला जाता है हवा के साथ, और जैसे जैसे ठंड बढ़ती है तो ठंड में PM 2.5 लेवल दिल्ली में ज्यादा बढ़ जाता है, हर साल का है, बहुत सारे कंट्रीब्यूशन होते हैं उसमें,
आपके ट्रांसपोर्ट से लेकर के और जो पराली तक का, हालांकि पराली का 4% है और 27% के अराउंड आपका ये पोल्यूशन है गाड़ियों का। अब जो कि बीच में थोड़ा सा गाड़ियाँ कम हुई थी कोविड के उसमें, तो उसमें थोड़ा सा जरूर एक निजात मिली थी, लेकिन जल्दी ही 1 महीने में लॉकडाउन खत्म हो गया, तो उसके बाद फिर ऑलमोस्ट सिमिलर लेवल पर आ गया और बहुत तेजी से आया है। और जो भी रीजन रहा, क्योंकि पहले अक्टूबर के लास्ट तक आता था, अभी वो बहुत पहले आ चुका है, सितंबर से शुरू हो गया था एक सर्टेन लेवल, क्योंकि WHO कहता है कि 10 महीनों से ज्यादा नहीं होना चाहिए 2.5 का एक्सपोजर। और वो सोचिए कि मैंने बताया कि आपको 16 अक्टूबर को 57 था, 57, और 23 अक्टूबर एक हफ्ते के भीतर वो 144 पहुंच गया। तो ये एक डेंजर सिचुएशन है और इस बीच अगर कोविड के मरीज बढ़ते हैं तो ये एक रिलेशन हो सकता है, लेकिन अभी इस बारे में कोई सीधी स्टडी नहीं हुई है, कोई साइंटिफिक स्टडी नहीं हुई कि कितनी स्पीड से और वाकई इसका कितना योगदान है कोविड के मरीजों को बढ़ाने में। ये थे दीपू राय। अब जब प्रदूषण की बात हुई है तो आइए इस पहलू को भी जान लें कि कोरोना से होने वाली खांसी और दूसरे लक्षण या प्रदूषण से होने वाली खांसी या लक्षणों में क्या अंतर होता है। क्योंकि जब तक कोरोना था नहीं तब तक हम बस यही जानते थे कि जुकाम हुआ है, सर्दी हो गई होगी, लग गई होगी, या आंखें बहुत जल रही हैं, दम घुट रहा है, खांसी आ रही है, तो कितना प्रदूषण है। पर आपको बता दूं कि ये सिर्फ एक जानकारी है जो हम आप तक पहुंचा रहे हैं। यहाँ पर आप खुद इस जानकारी के बल पर कोई निर्णय ना लें, फैसला ना लें, डॉक्टर से आप जरूर संपर्क करें। तो सुनिए हमारी साथी खुशबू क्या बता रही हैं। तो ये बात तो बिल्कुल ही सही है कि इस बार कोरोना और प्रदूषण इन दोनों ने ही इस मौसम को पहले से भी ज़्यादा कंफ्यूजिंग सा कर दिया है। कई रिपोर्ट्स तो ये भी कहती हैं कि दिल्ली और आसपास के कुछ राज्यों में जो एयर इंडेक्स का लेवल है वो बहुत ही बुरा हो चुका है और दिल्ली में तो ये जो आंकड़ा है वो 300 का पार कर चुका है। इसका अंदाज़ा तो हम हवाओं में फैली धुंध से ही पता लगा सकते हैं। तो कुल मिलाकर यही है कि जो हवा है वो अब दम घोंटू होने लगी है। इसके साथ ही बहुत सारे ऐसे प्रॉब्लम्स हैं जो ये कन्फ्यूजन क्रिएट कर रहे हैं कि कोरोना है या फिर प्रदूषण की वजह से हो रहा है। तो जो सबसे पहले शुरुआत होती है वो गले में खराश और सूखी खांसी, जो कि सारे कोविड-19 के भी लक्षण हैं, लेकिन ये सब जो है वो प्रदूषण की वजह से भी हो सकते हैं। अगर इन 2 लक्षणों के अलावा और कुछ लक्षणों पर गौर करें तो प्रदूषण की वजह से आँखों में संक्रमण, आई इन्फेक्शन, सिर दर्द, सर्दी, नाक बहना भी शामिल है। ये आमतौर पर तब होता है जब प्रदूषण के कारण PM यानी पार्टिकुलेट मैटर हमारी म्यूकोसल मेम्ब्रेन और रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में बैठ जाता है। तो अब यहाँ ये पता लगाना और मुश्किल ही हो जाता है कि आखिर ये सारे लक्षण जो है वो कोरोना के हैं या फिर प्रदूषण का असर है। तो जो सबसे पहली चीज़ हम कर सकते हैं कंफर्म होने के लिए वो ये है कि अगर लगे कि मामला ज़्यादा बिगड़ रहा है तो डायग्नोस्टिक टेस्ट करा ले, यानी RT-PCR टेस्ट या रैपिड एंटीजन टेस्ट। हमेशा के लिए कन्फ्यूजन क्लियर। दूसरा जो आप ये कर सकते हैं वो ये है कि अपने शुरुआती लक्षणों पर नज़र रखिए। उदाहरण के लिए कोरोना में भी खांसी के साथ सांस लेने में दिक्कत हो सकती है, वहीं प्रदूषण में भी खांसी हो सकती है। लेकिन जो प्रदूषण वाली खांसी है उसमें आँखों में जलन और पानी आना, गले में इरिटेशन होना ज़्यादातर होता है। एक बात यहाँ ये भी ध्यान रखने की ज़रूरत है कि अगर लक्षण प्रदूषण की वजह से हो रहे होंगे तो जैसे ही प्रदूषण का लेवल घटेगा सिम्टम्स भी कम होने लगेंगे। लेकिन अगर लक्षण कोरोना की वजह से हो रहे हैं तो वो इतने आसानी से कम नहीं होंगे, उसे बहुत टाइम लगता है। तो अगर ऐसा आप महसूस करते हैं तो अपना टेस्ट करा ले, बेहतर रहेगा। या एक और तरीका हो सकता है कि जब तक आप स्वस्थ और अच्छा महसूस ना करें तब तक के लिए खुद को सेल्फ आइसोलेट कर लें। अब जो दूसरा सवाल लोगों के मन में उठ सकता है वो यही है कि प्रदूषण तो बढ़ रहा है, तो क्या प्रदूषण की वजह से कोविड-19 का खतरा भी बढ़ जाता है? एक्सपर्ट्स का मानना है कि इस बार बढ़ते प्रदूषण की वजह से इस महामारी को कंट्रोल करना मुश्किल होगा। मौसमी एलर्जी और प्रदूषण फैलाने वाले एजेंटों के संपर्क में आने से लोगों में कोविड-19 के लक्षण बढ़ सकते हैं, जिसमें गले में खराश, चुभन, गले की तकलीफ भी शामिल है।
सांस और सीने में दर्द भी हो सकता है, जो कोविड-19 के कुछ खतरनाक संकेतों में से एक है। और ये खतरा उन लोगों में ज़्यादा बढ़ जाता है जो बुज़ुर्ग लोग हैं, गर्भवती महिलाएं हैं, और उनमें भी जिनकी इम्यूनिटी कमज़ोर होती है, और वो भी जिन्हें पहले से ही रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स हैं। एक बात ये भी है कि जिन लोगों को ये मौसमी एलर्जी होती रहती है, उनमें ये एक ख़ास तरह का इम्यूनो एंजाइम बन जाता है, जिसकी वजह से कोविड के खिलाफ वो एक सुरक्षा कवच की तरह काम करता है। अब ये प्रदूषण है या कोरोना, इन दोनों में जो है बचाव फ़िलहाल बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ताकि इन लक्षणों से पाला ही ना पड़े। तो जो सबसे बेसिक बचाव है वो यही है कि आप मास्क लगाएं, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करें, सावधानियां बरतें। जितना ज़्यादा कम बाहर जाएंगे उतना ही इन दोनों से बचेंगे। अगर आपने ऑफिस जाना शुरू कर दिया है या कहीं लंबे समय के लिए बाहर जा रहे हैं, तो अपने कपड़े बदलें और ये सुनिश्चित करें कि उसे अच्छी तरह से धो लें, वो भी गर्म पानी में। भाप लें, हर्बल टी पिए और हाथ धोते रहें। थैंक यू खुशबू। लेकिन मैं आपको एक बार फिर से कह रही हूँ, आप लोग चिकित्सक की सलाह जरूर लें। ये बस एक जानकारी है जो हमें मिली और हम आप तक पहुंचा रहे हैं। तो आप प्राइमरी लेवल पर जांच कर सकते हैं, लेकिन सलाह आपको चिकित्सक की लेनी है। चलते चलते एक बढ़िया खबर आपको दे दूं। ऑक्सफोर्ड कोविड-19 वैक्सीन के ट्रायल में उम्र दराज लोगों में इसके बढ़िया नतीजे सामने आए हैं, तो ये खुशी की बात है ही। तो इस खुश खबर के साथ अब इजाजत दें। मास्क को आप अपना दोस्त बना ले, पक्का वाला यार, और यही गाएं, शाम सवेरे रात या दोपहरी मास्क को टांगा करेंगे हम। फिलहाल माधुरी आपसे कहती है बाय बाय। स्टे सेफ एंड स्टे हेल्दी। आप सुन रहे हैं आज तक रेडियो।